वो का चीज रखत है उसवा है देख उसवा है तो का हाँ ना इतना बड़ी मछली इधर से साग बना के खा जाए। ऐसा वो पूर्व बनाए के फेंक ले कहाँ उड़ा के भाग होता है कहाँ भाग रहा है ऊपर अरे भाग रहा है अब भाग जा किसे तू वाला हवा मामा तो खट्टा तो वैसे अंडा नहीं रहे मर्जा सार्क है।